अनामियम के सभी दर्शकों को सादर प्रणाम। आज हम बात करेंगे सूखी खांसी के बारे में। आजकल सूखी खांसी बहुत ही सामान्य हो गई है और हर दूसरे इंसान को सूखी खांसी की समस्या चल रही है। सबसे पहले यह समझ लेते हैं कि सूखी खांसी होती क्यों है। सूखी खांसी दरअसल एलर्जी की वजह से होती है। जब जब मौसम में बदलाव आता है तो सूखी खांसी की समस्या अक्सर आ ही जाती है। कई बार सांस की नली भी अवरुद्ध हो जाती है और उसको ठीक करने के लिए शरीर अपने आप ही इस खांसी का इस्तेमाल करता है ताकि जो नली अवरुद्ध हो गई है उस नली को ठीक कर दिया जाए। कई बार लोग हाइपर एलर्जिक हो जाते हैं, जैसे धूल है, मिट्टी है, ठंड है या फिर मौसम बदलाव के दौरान जो हमारा वेदर होता है उस दौरान लोग हाइपर एलर्जिक हो जाते हैं और इसकी वजह से भी सूखी खांसी की समस्या आती रहती है। तो आज मैं आपको वो घरेलू नुस्खे बताता हूँ जिनके द्वारा आप इस सूखी खांसी को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। पहली होम रेमेडी है कि 1 गिलास पानी को अच्छी तरह से उबाल लें। उसमें 1 चम्मच शहद डाल लें, 1 चम्मच नींबू का रस डाल लें और 1 चुटकी सेंधा नमक रॉक साल्ट वो डाल लें। इसको अच्छी तरह से मिलाकर गुनगुना होने के बाद सिप सिप करके पिएं। इससे सूखी खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाती है। जो लोग खट्टा टेस्ट पसंद नहीं करते हैं उनके लिए दूसरी होम रेमेडी, भगोने में 1 गिलास पानी को चढ़ा लें, उसमें 1 चम्मच सौंठ डाल लें। सौंठ जो सूखी हुई अदरक होती है उसका पाउडर इस पानी में डाल लें, 2 चुटकी हल्दी डाल लें और आधी चम्मच मुलेठी का पाउडर उसमें डाल लें। उसको तब तक पकाएं जब तक कि यह पानी आधा नहीं हो जाता है। और इसके बाद ये जो चाय बन गई है, इस चाय का सुबह के समय जो आप चाय पीते हैं उस चाय को छोड़कर इस चाय का सेवन करें और 3 दिन के अंदर ही आपकी खांसी में पूरी तरह से आराम आ जाएगा। यदि इस तरह के घरेलू टिप्स आप नहीं कर सकते हैं किसी वजह से, तो डाबर का एक शीतोपलादी चूर्ण आता है, वो शीतोपलादी चूर्ण आप लेकर आए। सुबह और शाम 2 समय 1 चम्मच शीतोपलादी चूर्ण में 1 चम्मच शहद अच्छी तरह से मिला लें और उसको चाट चाट कर खाएं। इससे भी किसी भी तरह की खांसी, चाहे सूखी खांसी है चाहे गीली खांसी है, पूरी तरह से ठीक हो जाती है। इन सब के अलावा एक होम्योपैथिक मेडिसिन आती है जिसका नाम है ड्रोसेरा रोटन 200 CH 200 पोटेंसी की। ये होम्योपैथिक दवाई सुबह और शाम 4-4 बूंद लें। इससे भी किसी भी तरह की खांसी में तुरंत राहत मिलती है। ध्यान रखने वाली बात यह है कि जब भी हम ये होम रेमेडीज, तीनों में से किसी भी तरह की होम रेमेडी करते हैं तो 1 घंटे तक पानी ना पिएं, खाना ना खाएं। इसके अलावा कुछ टिप्स, एलर्जिक जितनी भी कंडीशंस हैं, धूल मिट्टी वाली कंडीशंस, ज़्यादा ठंड वाली कंडीशंस, उनको अवॉइड करें। आपको खुद पता है कि किस चीज़ से आपको एलर्जी होती है, उस चीज़ से आप अपने आप को बचाएं। दही, लस्सी, आइसक्रीम, किसी भी तरह की ठंडी चीज़, खट्टी चीज़, मीठी चीज़, इन चीज़ों का सेवन छोड़ दें। गरारे और भाप इनका इस्तेमाल अवश्य ही करें। योग करें, आसन करें और प्राणायाम में विशेषकर उज्जयी का अभ्यास करें। इन सब चीज़ों से अवश्य ही आपको किसी भी तरह की खांसी और किसी भी तरह की जो शरीर की प्रॉब्लम्स हैं, अंदर जो बैठ गई है हमारे एलर्जी, वो सब आपकी तुरंत ही ठीक हो जाएगी। आशा है यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। आने वाली वीडियोज़ में आपसे फिर मिलता हूं, तब तक के लिए सादर प्रणाम। आरोग्यवान भवतु।